हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम पढ़ेंगे नेचर नीड एंड स्कोप ऑफ द एनवायरमेंटल एजुकेशन एंड इट्स कंजर्वेशन। सो लेट्स बिगिन विथ मी। So, if I will talk about the environment education, so the science of environmental education is a multidisciplinary field because it comprises various branch of the studies. तो हम इसको मल्टी डिसिप्लिनरी क्यों कहते हैं? क्योंकि एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि हर सब्जेक्ट के अंदर कोई ना कोई रोल प्ले करता है, लाइक केमिस्ट्री, फिजिक्स, मेडिकल साइंस, लाइफ साइंस, एग्रीकल्चर, पब्लिक हेल्थ, सैनिटरी इंजीनियरिंग। सो व्हाट वी कैन कंक्लूड कि इन सब सब्जेक्ट्स में इन्वायरमेंट जो है कहीं ना कहीं कोई ना कोई रोल ज़रूर प्ले कर रहा होता है। एंड इन्वायरमेंटल एजुकेशन बेसिकली डील विथ एवरी इशू दैट अफेक्ट एन ऑर्गेनिज्म। किसी भी ऑर्गेनिज्म को अगर कोई भी फ़र्क पड़ रहा है या फिर कोई भी अफेक्ट उसके ऊपर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट आ रहा है किसी भी लिविंग बीइंग के ऊपर, तो वो इन्वायरमेंट एजुकेशन के अंतर्गत ही आता है। सो वी कैन सेड इट एज इट इज़ अ मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच दैट ब्रिंग about an appreciation of our natural world and human impact on its integrity. And we can also say it as that environment education enable learner to develop a structure of a knowledge and the world and seek knowledge that they can use develop throughout their life. सो इन्वायरमेंट एजुकेशन एम्पावर करता है लर्नर को और उन्हें इनेबल करता है कि वो पार्टिसिपेट कर सके अपने सस्टेनेबल फ्यूचर के अंदर और कहीं ना कहीं अपने इन्वायरमेंट को प्रिजर्व कर सके। सो द फाउंडेशन फॉर अ लाइफ लॉन्ग लर्निंग इज़ लेड बाय द इन्वायरमेंट एजुकेशन। तो ये हमें कहीं ना कहीं हमारे जो इन्वायरमेंट से भी जोड़ता है। तो ये एक ऐसा एजुकेशन है या एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कहीं ना कहीं बहुत ही लाइवलीहुड है। मतलब वी कैन सेड इट एज जो हम पढ़ रहे हैं इट्स नॉट जस्ट अ थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट, ये प्रैक्टिकली भी इम्प्लीमेंट होता है और ये प्रैक्टिकली हम इवन विटनेस करते हैं इन आर सराउंडिंग। सो मीनिंग ऑफ द इन्वायरमेंटल एजुकेशन इज environment is derived from the French word environner, which means encircle or surrounding. Environment is a complex of many variables which surround man as well as living organism. Environmental education describes the interrelationship among organism, environment and all the factors which influence life on earth, including atmospheric condition, food chain, water cycle, etc. तो हम क्या कह सकते हैं कि इन्वायरमेंट जो है हमारा वातावरण है ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स है। हमारे चारों ओर जो भी कुछ हो रहा है दैट विल इंक्लूड इन अ इन्वायरमेंट। और इन्वायरमेंट एजुकेशन जो है ये कहीं ना कहीं हमें ये बताती है कि हम लोगों का इंटर रिलेशन क्या है एक दूसरे के साथ। जैसे कि अगर लाइफ है अर्थ के अंदर तो उसके क्या फैक्टर्स हो सकते हैं और कैसे हर ऑर्गेनिज्म जो है वो एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है। जैसे हम फूड चेन में देख सकते हैं कि हर इंडिविजुअल या हर ऑर्गेनिज्म जो है वो दूसरे के ऊपर आत्मनिर्भर है। एंड इट इज़ अ बेसिक साइंस अबाउट आर अर्थ एंड इट्स डेली एक्टिविटी। और ये साइंस है हमारी धरती की और डेली एक्टिविटीज़ जो हम करते हैं हमारे सराउंडिंग में या हमारे इन्वायरमेंट के साथ। सो साइंस इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर एवरीवन और हमें पता है साइंस सभी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम स्कोप की बात करते हैं इन्वायरमेंटल एजुकेशन की, तो इन्वायरमेंटल एजुकेशन डिसिप्लिन हैज़ द मल्टीपल एंड द मल्टी लेवल स्कोप। तो इसके बहुत सारे स्कोप है। अगर हम देखें तो ये बहुत ज़्यादा वास्ट सब्जेक्ट है अपने आप में ही। एंड दिस स्टडी इज़ इम्पॉर्टेंट एंड नेसेसरी नॉट ओनली फॉर अ चिल्ड्रन बट फॉर एवरीवन। और इसकी पढ़ाई करना, इन्वायरमेंटल एजुकेशन के बारे में पढ़ना सिर्फ बच्चों के लिए ही इम्पॉर्टेंट नहीं है बल्कि हर किसी के लिए इम्पॉर्टेंट है, बिकॉज वी ऑल आर अ पार्ट ऑफ आर एनवायरनमेंट और द सराउंडिंग। क्योंकि हम लोग भी तो अपनी सराउंडिंग को ख़राब कर रहे हैं। सो वी शुड बी ऑल्सो बीन अवेयर अबाउट इट। So the study creates awareness among the people to know about various renewable, non-renewable resources of the region. तो अगर हम environmental education की पढ़ाई करते हैं या इसके बारे में जानते हैं तो that means हर individual को awareness होगा कि कौन सी renewable resources है और कौन सी non-renewable resources है उनके region के अंदर। The potential pattern of utilization, balance of various resources available for a future use in the state or a country are analyzed in the study. And we can also conclude this thing कि जो भी हमारा environment है, environment is a vast term। अगर हम अपने region की बात करते हैं जहाँ पर हम रहते हैं, अगर हम उस locality की बात करते हैं तो वहाँ पर क्या क्या चीज़ें resources हमारे पास available है, क्या क्या चीज़ें हम degrade कर रहे हैं। तो इस सब के बारे में अगर हम aware रहेंगे तो हम
अपने इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं और उसको इतना ज़्यादा डिग्रेड होने से बचा सकते हैं, और हम अवेयरनेस कैंप लगा सकते हैं सो दैट पीपल गेट अवेयर अबाउट इट और वो भी उसको गंदा ना करें। सो एवरीथिंग स्टार्ट्स विद योर सेल्फ। तो अगर हम स्टार्ट करते हैं तो दुनिया बदल सकती है। देन इट प्रोवाइड्स द नॉलेज अबाउट इकोलॉजिकल सिस्टम एंड कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। अगर हम बात करते हैं तो इन्वायरमेंट एजुकेशन जो है ये हम इकोलॉजिकल सिस्टम के बारे में भी बताता है कि इकोलॉजिकली क्या क्या चीज़ें हमारे आसपास हो रही है। इट ऑल्सो प्रोवाइड नेसेसरी इंफॉर्मेशन अबाउट बायोडाइवर्सिटी रिच, और हमें ये भी बता सकता है कि हम इतने कितने एनरिच है बायोडाइवर्सिटी के केस में। हमारे पास इतने तरह के एनिमल्स है, वेराइटी ऑफ एनिमल्स इज़ देयर, वेराइटी ऑफ प्लांट्स इज़ देयर, इतनी वेराइटी है, इवन वी आर अनअवेयर अबाउट इट कि ऐसे ऐसे प्राणी या फिर ऐसे ऐसे ऑर्गेनिज्म भी एक्चुअल में एग्जिस्ट करते हैं। सो वी गेट टू नो अबाउट देम, और वी आर अवेयर अबाउट द पोटेंशियल डेंजर्स टू द स्पीशीज़, कि बहुत सारे ऐसे एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है जो कि एक्सटिंक्ट होने वाले हैं ड्यू टू आर कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, क्योंकि कहीं ना कहीं हम लोगों का बहुत ही योगदान होता है, चाहे वो इन्वायरमेंट को ख़राब करने में हो या फिर उसको ठीक करने में हो। और द स्टडी इनेबल वन टू अंडरस्टैंड द कॉज एंड द कॉन्सिक्वेंसेज ड्यू टू नेचुरल एंड इंड्यूस्ड डिज़ास्टर। और अगर हम बात करते हैं कि कोई भी लाइक फ्लड है, अर्थक्वेक है, लैंडस्लाइड है, पॉल्यूशन है, तो ये सब जो जितने भी प्रॉब्लम्स है ये किस वजह से आते हैं, इनमें कहीं ना कहीं हम लोगों का, ह्यूमन बीइंग का ही हाथ होता है। हम अपने इन्वायरमेंट को इतना पॉल्यूट कर देते हैं, अपने सराउंडिंग को इस हद तक ख़राब कर देते हैं कि वहाँ पर फ्लड, अर्थक्वेक, लैंडस्लाइड और पॉल्यूशन जैसी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। वी कैन सी कि एनसीआर रीजन में दिल्ली के टाइम पे इतना ज़्यादा पॉल्यूशन होता है, मुंबई में इतना ज़्यादा पॉल्यूशन होता है कि सांस लेना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। So, we are responsible for all these consequences basically. It enables one to evaluate alternative responses to an environmental issue before deciding an alternate course of action. तो जितना हम environment के बारे में जानते हैं उतना हमें उसकी alternative uses पता हो सकते हैं, हम alternative तरीके पता कर सकते हैं अपने environment को best देने के लिए। द स्टडी इनेबल इन्वायरमेंटली लिटरेट सिटीजन, और जितना ज़्यादा हम लोग एक्चुअल में लिटरेट होके, पढ़े लिखे होगे और वी आर अवेयर अबाउट इट, तो हम अपने इन्वायरमेंटल जितने भी एक्ट्स हैं उनके बारे में हमें पता होगा, राइट्स है, रूल्स है, लेजिस्लेशन है, क्योंकि गवर्नमेंट ने काफ़ी सारा एफर्ट किया है अपने इन्वायरमेंट को बचाने के लिए। इवन बहुत सारे एनजीओज़ भी वर्क कर रहे हैं। लाइक अगर हम बात करते हैं मुंबई के बीच की, तो वहाँ पे इतना ज़्यादा गंदा करके सब चले जाते हैं। सो वहाँ पे कुछ एनजीओज़ है जिन्होंने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रखी है कि वो वहाँ की साफ़ सफाई की करते हैं। बट द प्रॉब्लम इज़ कि लोग खुद ही अपने लिए खुद रिस्पॉन्सिबल क्यों नहीं है, कि वाई दे वर एक्चुअली डूइंग दिस थिंग। सो सेल्फ अवेयरनेस या सेंसिटाइजेशन टूवर्ड्स द इन्वायरमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। सेंसिटाइज नहीं होंगे तब तक हम इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते, और जब तक हम प्रोटेक्ट करेंगे नहीं तब तक इम्प्रूवमेंट नहीं होगा कुछ भी। सो स्टडी एक्सपोजेज द प्रॉब्लम ऑफ ओवर पॉपुलेशन, और जब हम इन्वायरमेंटल एजुकेशन को पढ़ते हैं देन वी आर गेट टू अवेयर अबाउट इट कि ओवर पॉपुलेशन इज़ देयर, हेल्थ हाइजीन की प्रॉब्लम है, रोल ऑफ आर्ट एंड टेक्नोलॉजी, वी आर एलिमिनेटिंग ऑल दोज रिसोर्सेज जो कि हमारे लिए अच्छी है, और हम बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी बेस्ड हो रहे हैं, बट उसकी वजह से उसका भी बहुत सारा वेस्ट मटेरियल जो है वो हमारे इन्वायरमेंट को डिग्रेड कर रहा है। लाइक अगर हम ऑटोमोबाइल्स की बात करते हैं या कोई भी गैजेट्स की बात करते हैं, लाइक मोबाइल है या कोई भी चीज़ है, हम ऐसे ही फेंक देते हैं, बट उसकी वजह से वो कितना ज़्यादा हार्मफुल है हमारी सॉइल के लिए, हमारे इन्वायरमेंट के लिए, ये हम लोगों को पता ही नहीं होता है। सो it also exposes the problem of overpopulation। तो overpopulation का हम लोगों को पता लगता है, and the study tries to identify and develop appropriate eco-friendly skill। और जितना ज़्यादा हम environment के issues के बारे में पढ़ते हैं, environment को कैसे protect किया जाता है, इन सब चीज़ों के बारे में get to know होते हैं, ज़्यादा जानकारी लेते हैं, तो हमें पता लगता है कि बहुत सारी eco-friendly skills होते हैं जो कि हम यूज़ कर सकते हैं to protect our environment। It also teaches the citizens the need for a sustainable utilization of the resources, as these resources are inherited from our ancestors to the younger generation without degradation their quality। मतलब we are degrading so much our renewable resources कि हो सकता है आगे वाली जनरेशन को मिले भी ना। बट अगर हम बात करते हैं कि जो हमारे पूर्व तो जो हम लोगों के पूर्वज थे उन्होंने तो इतना डिग्रेड नहीं किया था हमारे एनवायरनमेंट
को। और हम लोग आज भी बहुत सारी रिसोर्सेज यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि वो उस टाइम पे सेल्फ अवेयर थे, इको फ्रेंडली थे। उनको पता था कि वो रिसोर्सेज जो उनके पास है वो आगे वाली जनरेशन भी लेगी। तो वो लोग जो वो बहुत इको फ्रेंडली टाइप्स थे, तो उनको ये नहीं था कि हम जो चीज़ हमने यूज़ की है वो हमारी आने वाली जनरेशन ना यूज़ करे। बट हम लोगों का तो परसेप्शन ही ऐसा हो गया है कि हम लोगों को मिल रहा है, दैट इज़ ओके, आने वाले जनरेशन का ठेका हमने थोड़ी लिया है। सो वी आर दैट काइंड ऑफ अ पीपल। तो जब तक हम सेंसिटाइज नहीं होंगे अबाउट द एनवायरनमेंट वी कांट डू एनी थिंग। एंड देर इज़ अ बेसिक नीड कि हम लोग ये समझें कि इन्वायरमेंट इज़ वेरी मच इम्पोर्टेंट फॉर अस।